ये वन ऑफ द बेस्ट ब्रोंकोडायलेटर, एंटीबैक्टीरियल। आज के समय अभी इस टाइम बहुत सारे मरीज आपको मिल रहे होंगे जिनकी प्लेटलेट्स नहीं बढ़ रही हैं और उनको इन्फेक्शन भी है ब्लड में। सबसे बेस्ट प्लेटलेट्स के लिए इसका आप सोरस पिलाइए। एंटी कैंसरस भी है, एंटीबैक्टीरियल है, डायबिटिक में भी, हाइपोग्लाइसेमिक में बहुत अच्छा इसका यूज है, श्वास कास में बहुत अच्छा इसका यूज है। जैसे कि आचार्यों ने बताया गया है, पित्त सहस्ने 30 उस लघु विश्रम सरम द्रवम। तो ये पित्त के द्रव्य गुण को कम करता है। इस वजह से वन ऑफ द बेस्ट एंटी अल्सरेटिव अल्सर में बहुत अच्छा काम करता है। एंटी इन्फ्लेमेटरी भी है।